तो जय जोहर, जय छत्तीसगढ़ संगवारी। और आज मैं आया हूँ गाड़ा घाट और साथ साथ में आया है मोर उस्ताद दूजन। और ये उस्ताद खाते आमा और साथ ही साथ में मैं दिखा तो सामने के वीडियो यही ऑटो के अशोक लीलैंड और एक ब्रेक बूस्टर बदलना है न्यू। ठीक है, एकरे कारण हम आन यहाँ और एक पूरा क्या रहा है यहाँ पे। ब्रेक बूस्टर बदल देते ना और साथ ही साथ में गाड़ी के फुल रिपेयरिंग कर देना। फिर गाड़ी वाले भाई अब पूरा चलाव लाग दिखी से पूरा सामने से और एकर गाड़ी चलत रही से पूरा खेत में चलत रही गाड़ी है एकर पूरा।